नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो के साथ। आज हम बात करेंगे पावर डायरेक्टर के अंदर अपनी वीडियो के अंदर हम साउंड इफ़ेक्ट, साउंड एफेक्ट्स कैसे डाल सकते हैं। सबसे पहले अपनी वीडियो को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। जैसे हमने ये वाली वीडियो यहाँ पे इंपोर्ट कर ली। जैसे कोई भी हम वीडियो यहाँ पे ले सकते हैं। जैसे गाइस हमने ये वाली वीडियो यहाँ पे ले ली है। हम इसके अंदर साउंड जो है इफेक्ट हमें लगाना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ऑडियो वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। ऑडियो वाले ऑप्शन पे जाकर आपको बीच में साउंड एफेक्ट्स का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। साउंड एफेक्ट्स के ऑप्शन पे जाने के बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कई सारी पावर डायरेक्टर पे जाके गेम, मैजिक, वेपन, कई सारे जो है कैटेगरी इफेक्ट की आपको देखने को मिल रही होगी। हम यहाँ पे फनी पॉप लगा देंगे, तो यहाँ पे प्ले करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे फनी फनी इफेक्ट है। यहाँ पे सिंपली हम डाउनलोड वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे कोने पे। इसको यहाँ पे प्लस कर लेंगे। इसको हम यहाँ पे ले आएंगे। तो गाइस देख सकते हैं, ऐसे ही आप अपनी वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। कोई भी आप कैटेगरी चूज़ करके यहाँ पे पावर डायरेक्टर में जाके गेम का, स्काईफाई का, वेपन का, कोई अगर आपको चाहिए, कार्टून इफेक्ट में आपको कोई चाहिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। गाइस आप यहाँ पे कोई भी साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं अपनी वीडियो के। तो गाइस ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर से करिए। मिलता है अगली वीडियो के साथ। नमस्कार।